ऐसे ही बकवास करके खुद को महान समझते रहोगे तो मुझे उल्टी आ जाएगी। भाग लो यहाँ से। अगर तुम चाहो तो बाहर चलकर बात कर सकते हैं। तुम लोग कब तक यहाँ टाइम पास करोगे? चलो छोड़ो, मेरे पास तुम दोनों के लिए एक मिशन है। वैसे तो मुझे नहीं लगता तुम उतने काबिल हो, लेकिन टेंगिन सर ने तुम दोनों को ही भेजने को कहा है। स्टार प्लाज्मा वेसल, जिसे टेंगिन सर आसानी से अपना सकते हैं। तो उस लड़की को ढूंढो और उसे यहाँ लेकर आओ। क्या हम उस लड़की को यहाँ पर लेकर आए? सही सुना। बुढ़ापा दिमाग पर हावी हो गया शायद। नजर लगे तू ही है वही।